राम राम भाई सारे भाइयों ने मैं थारा भाई अजय काद्यान आज थारे खातर लेकर नई वीडियो। और नई वीडियो में भाई आज थारे खातर कुछ स्पेशल दिखाऊंगा जो मतलब कई भाई जैसे हाईवे पे जाते हुए है और उनके साथ हुआ है कि ब्रेक फेल हो जा भाई, और वो भाई एकदम से डर जा है कि भाई ब्रेक फेल हो गया, अब क्या करूँ, बाइक तो रुकेगी ही नहीं, अब तो मरूँगा। और टाइम होगा भाई उन पर कि वो बाइक को रोक सकते हैं, तो उस तरीका बताऊँगा आज तुमको कि उस बाइक को किस तरह रोक सका भाई। ज़्यादा चोट नहीं लगेगी भाई, थोड़ी धीमी हो जाएगी, बिल्कुल रुकने वाली हो जाएगी, कंट्रोल हो जाएगी बाइक। और मेन बात है स्किड नहीं होगी, पर भाई थोड़ा सा रिस्क है उस चीज़ में, तो फिर भी कोई बात नहीं भाई, जब जान है तो जान है। अगर ब्रेक ही नहीं लगे तो भाई उस चीज़ से काम चला लियो। तो आज मैं आपको बताऊँगा मेन चीज़ है इंजन ब्रेकिंग। इंजन ब्रेकिंग किस तरह होया करे, बाइक को मतलब बिना ब्रेक हुए किस तरह रोक सकते हैं, तो भाई यही बताऊँगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भाई। तो चलो भाई वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई जैसे अभी ये मेरी बाइक है, अभी तुम देख रहे होगे करीब करीब चौथा गियर लगा दिया मैंने, 40 की रेस है और मेरे को लग रहा है कि भाई अभी ये भिड़ेगी आगे। तो भाई क्या करूँ, मतलब क्लच बीचो, पहले मैं एक बार पीछे देख लेता हूँ। हाँ ठीक है। तो भाई पहले क्या इतनी रेस पे चल रही है, थोड़ी रेस डाउन करो, क्लच बीचो, गियर हटा दो एक, फिर 2 हटा दो, देखो भारी होगी, बिल्कुल भारी होगी। मैं उतनी रेस दे रहा हूँ, अब रेस छोड़ दो भाई, अब इतनी तो कंट्रोल आ ही जाएगी यार 20 की रेस में, क्योंकि हर एक गियर में डिपेंड करता है कि वो एक गियर में कितनी स्पीड पे ही चल सकती है। जैसे पहले गियर में 30 से 40 की स्पीड पे, भाई एकदम से पहला गियर मत लगाओ, धीरे धीरे एक एक करके डाउन करते जाओ, चौथे से तीसरा, तीसरे से दूसरा, दूसरे से पहला। क्योंकि अगर तुम एकदम पहला गियर लगा दो भाई इंजन भी फट सकता है और तुम गिर भी सकते हो। क्योंकि भाई अगर 80 से 100 की स्पीड पे होगी तो कंट्रोल नहीं होगी यार तुम्हारे पे क्या मेरे पे भी कंट्रोल नहीं होगी भाई। इंजन ब्रेकिंग का काम ही ऐसा, क्योंकि भारी हो जाएगी, लोड मारने की बाइक है। तो इस तरह करके आप इंजन ब्रेकिंग कर सका। मैं फिर दिखा देता हूँ एक बार तुमको लाइव एग्जांपल। अब 50 की स्पीड तक लेता हूँ इसको, बिना ब्रेक यूज करे करूँगा भाई। अब ये देख लो 50 की रेस तक है, इतनी रेस रखो, तीसरे में कोई फ़र्क नहीं, थोड़ी रेस डाउन करो। अब देखो आवाज़ ही आवाज़ होगी भाई, आवाज़ ही आवाज़, धीरे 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 अपने आप हो जाएगी। ऐसे ही कर करके भाई आप अपनी जान बचा सकते हो। ये भाई एक एडवाइस है कि अगर इंजन ब्रेकिंग करनी हो तो कैसे करें। रेस छोड़ के भी कर सकते हो भाई, ज़रूरी नहीं कि रेस देनी है, पर मतलब उससे ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगी। ये देख लो पहले गियर में बिल्कुल ही डाउन हो गई है, मतलब रुक गई भाई, रेस ही छोड़ दो। पहले गियर में लगने के बाद तो रेस ही छोड़ दो भाई। अब कितनी स्पीड पे चल रही है तुम देख सकते हो। अगर लंबे टूर मारते हो तो भाई इस चीज़ को ट्राई एक बार ज़रूर कर लेना, क्योंकि भाई इसकी थोड़ी प्रैक्टिस भी चाहिए है। अगर जिसको प्रैक्टिस नहीं है तो भाई वो एकदम से पहला गियर लगा देगा या ज़्यादा ओवर रेस दिया रहेगा। तो भाई थोड़ी सी प्रैक्टिस होनी चाहिए यार बंदे को, कि चोट ना खा जाए भाई। देखो अगर ब्रेक नहीं लग रही है, अगर वो बंदा पहला गियर भी लगा दे तो भाई जान बचानी है, चाहे कैसे भी बचो, तो तुम ट्राई कर सकते हो। पर इंजन ब्रेकिंग का मतलब है कि बिना ब्रेक के इंजन से ही बाइक को रोकना भाई। जैसे पहले गियर में हम चलाते हैं, वो पहले से चौथा गियर मान के चलो, पहले गियर में जाएगी 30 तक, फिर 60, फिर 70 ऐसे जाती रहेगी। तो अगर 80 की स्पीड पे तो भाई 80 चौथे में है तो पहले तीसरा करो, फिर दूसरा करो, फिर पहला करो। आप जरूरी नहीं है कि रेस दे के रखो, रेस छोड़ दो, बिल्कुल रेस छोड़ के भी कर सकते हो। और भाई हड़बड़ाहट में किसी को याद नहीं रहता भाई रेस ज़्यादा दे रखे, तो भाई उससे भी कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता। हाँ, पर फर्स्ट गियर आने के बाद रेस को बिल्कुल छोड़ दियो, क्योंकि भाई वो फिर भारी हो जाएगी, अपने आप ऑटोमेटिक रुक जाएगी। पर कभी भी एकदम से फर्स्ट गियर मत लगाना, मैं यही बताना चाहूँगा भाई, फर्स्ट गियर मत लगाना, नहीं तो चोट लग जाएगी। तो चलो भाई आज की वीडियो में यही बताना था, यही जानकारी देनी थी कि भाई इंजन ब्रेकिंग कैसे होती है। तो ये भाई किसी भी बाइक पे हो जाएगी, ज़रूरी नहीं कि बजाज की बाइक हो, कोई सी भी नॉर्मल बाइक पे हर एक पे इंजन ब्रेकिंग हो जाएगी भाई। तो आज की वीडियो में भाई यही बताना था, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करा करो भाई, और चैनल का सब्सक्राइब करा करो।